फ्रेंड्स, वेरी गुड आफ्टरनून. दिस इज कल्प शाह फ्रॉम कल्प शाह सीए क्लासेस. टुडे वी विल सी कन्वर्टिबल डिबेंचर्स और बॉन्ड्स इन स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट. देर आर अ फ्यू क्वेश्चंस विच आर गिवन इन प्रैक्टिस मैनुअल विच आर अबाउट प्रीमियम पे बैक पीरियड और कन्वर्जन प्रीमियम और रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम. दिस आर इनफ्रिक्वेंटली आस्क्ड इन सीए फाइनल एसएफएम पेपर. सो टुडे वी आर गोइंग टू सी टू थ्री सम्स फॉर प्रैक्टिस मैनुअल एंड वन फ्रॉम पास्ट क्वेश्चन. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी द formulas of this purpose, that means conversion purpose. There are some formulas. If we can write it down and keep it in mind, then it will be easy for us to count that those sums. And before that, I would like to introduce myself Kalp Shah from Kalp Shah CA classes. If you have not like, share, subscribe my channel, kindly like, share, subscribe and comment upon my video so that I can know how do I perform and how should I improve. So these are brief introduction of our firm and our classes. This is Kalp Shah CA classes. 800002820 is mobile number and WhatsApp number. And our consultancy provides following services, likely GST return, income tax return, then company incorporation, company return. Then we are providing XBRL services, XBRL filing, AOC for XBRL, then digital signature, merchant exporting, import export related help, then FEMA related help and every kind of legal help under one roof. We also started new department of provident fund and ESI in under which we can comply all your employee related compliances for government. See, these are glimpse of our services: company incorporation, trademark, Ministry of Corporate Affairs services, legal drafting, legal agreement, NCLT, GST, income tax, FEMA related, foreign exchange related services, valuation related services, export import related services, ESI, PF, FSSI and APEDA, that is every kind of RCMC which is required for getting export related benefits. Now coming directly to the point of convertible debentures. Convertible debentures, they are very little portion given in CA final module. First of all, we will read this little portion which is given in CA final module, but they are sometimes asked sum of 8 marks. So convertible debentures are those debentures which are converted in equity shares after certain period of time. The equity shares for each convertible debentures are called conversion ratio, and price paid for the equity share is called conversion price. Further, conversion value of debenture is equal to price per equity share into converted number of share per debenture. This formula we are looking in a moment. Now starting the formula, kindly write it down which I am dictating. First of all, conversion value of debenture is equal to conversion ratio into market price of equity share. This is the first formula. से फॉर एग्जाम्पल, आपका एक डिबेंचर का कन्वर्जन रेशियो है 10 इक्विटी शेयर्स का, ठीक है, 1:10. आपको एक शेयर, एक डिबेंचर की जगह पे 10 इक्विटी शेयर्स मिलेंगे और दोनों की प्राइस कुछ इस तरह से, मैं आपको बता देता हूँ. डिबेंचर की प्राइस है 5400 रुपीज़ पर डिबेंचर और आपको जो शेयर्स मिलने वाले वो 10 शेयर्स मिलेंगे. पर शेयर वैल्यू है 430 रुपीज़. तो आपको 5400 की जगह पे कितने का माल मिल रहा है इज़ नॉट इक्वल टू 4300. तो आपको डिबेंचर मिल, आपको देने होंगे, डिबेंचर में इन्वेस्ट करना होगा 5400, लेकिन उस डिबेंचर को आप कन्वर्ट करा सकते हो. आज के आज कन्वर्ट करा लोगे तो आपको 10 इक्विटी शेयर्स मिलेंगे जिसकी वैल्यू पर शेयर 430 है. तो आपकी कन्वर्जन वैल्यू ऑफ डिबेंचर क्या आई? कन्वर्जन अगर आप इक्विटी में कन्वर्ट करा देते हो तो 4300 उसका कन्वर्जन वैल्यू आया. अब इसका कन्वर्जन प्रीमियम देखिए. तो अगर कन्वर्जन प्रीमियम निकालना होता है ना, तो आपको इक्विटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ढूंढना है. तो कन्वर्जन प्रीमियम आपका ये डिफरेंस होता है 1100 रुपये का, लेकिन ये डिफरेंस को आपको परसेंटेज में निकालना है तो आपको इक्विटी के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना है, बिकॉज ही इज़ गिविंग शेयर ऑफ रुपीज़
यहाँ से आपको देखना है कि डिनोमिनेटर में आपको 4300 लेना है, ना कि 5400, बिकॉज ही इज़ गिविंग शेयर ऑफ 4300 वैल्यू नाउ, सो इन डिनोमिनेटर वी विल टेक 4300, 5400 माइनस 4300 इन 200, दिस इज़ कन्वर्जन प्रीमियम इन परसेंटेज, से 5400 माइनस 4300 डिवाइडेड बाय 4300 परसेंटेज इज इक्वल टू 25.58 परसेंटेज. नेक्स्ट फॉर्मूला इज स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड इज नथिंग बट कन्वर्जन वैल्यू ऑफ बॉन्ड. स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड इज नथिंग बट कन्वर्जन वैल्यू ऑफ बॉन्ड इन अवर केस दिस इज 4300. नेक्स्ट इज स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड, दिस इज इंपॉर्टेंट, दैट वॉज स्टॉक वैल्यू, दिस इज स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड. That means straight value means what is the value of non-convertible bond? It is non-convertible bonds value. तो अगर आप आपका ये जो बॉन्ड है कन्वर्टेबल है, लेकिन अगर ये बॉन्ड कन्वर्टेबल नहीं होता लेकिन नॉन कन्वर्टेबल होता तो उसकी वैल्यू कितनी कम होती, तो उस वैल्यू को स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड कहते हैं. सो इट इज द वैल्यू विदाउट एडिंग कन्वर्जन प्रीमियम. हमेशा इक्विटी में कन्वर्ट कराने से फ़ायदा होता है ज़्यादातर रिलायंस जैसी कंपनीज में, तो उसके लिए वो प्रीमियम कलेक्ट करते हैं. तो इट इज़ द वैल्यू ऑफ, इट इज़ वैल्यू विदाउट एडिंग कन्वर्जन प्रीमियम. तो 1100 रुपया जो है वो अब कन्वर्जन प्रीमियम है, तो वो बॉन्ड की वैल्यू 4000, बॉन्ड की वैल्यू यहाँ पर आप देखो 5400 है, उसमें से कन्वर्जन प्रीमियम निकाल दो तो ये आपकी स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड हो गई 4300. या फिर ऐसे कोई सम में आपको दिया गया होगा कि अगर एक दो प्रकार के बॉन्ड है, एक है कन्वर्टेबल बॉन्ड एक है नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड, तो कन्वर्टेबल बॉन्ड की वैल्यू कुछ दी होगी और एक दी होगी नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड की वैल्यू. से फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू दी गई है कन्वर्टेबल की 2000, इसकी दी गई है 1800, तो आपका स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड कैसे हुआ, वैल्यू ऑफ बॉन्ड विदाउट एडिंग द कन्वर्जन प्रीमियम. तो आप इसमें से कन्वर्जन प्रीमियम 200 हटा लेंगे तो इसकी वैल्यू भी मिल जाएगी 1800, तो ये आपकी स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड हो गई. ये कन्वर्टेबल बॉन्ड की वैल्यू है, ये नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड की उसी कंपनी के, या फिर उसी प्रकार के रिस्क धराते हुए. नेक्स्ट फॉर्मूला है परसेंटेज डाउनसाइड रिस्क. तो उसमें भी वही आपको ढूंढना है, वैल्यू ऑफ कन्वर्टेबल बॉन्ड माइनस वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड. तो अपॉन वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड इन 200, तो ये आपका आ जाएगा परसेंटेज डाउनसाइड रिस्क. तो इस सम में अगर हम 2000 ले तो वैल्यू ऑफ कन्वर्टेबल बॉन्ड इज 2000, वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड इज 1800 और वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड इज 1800, तो 200 अपॉन 1800 परसेंटेज करेंगे कैलसी पे तो 11.11 आएगा. तो ये आपका आ जाएगा परसेंटेज डाउन साइड रिस्क. फिर एक होता है कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक. इसमें आपको पहले लिख देना है डोंट चेंज नंबर ऑफ शेयर, चेंज द प्राइस ऑफ शेयर. डोंट चेंज, ये आपकी सूचना है, डोंट चेंज नंबर ऑफ शेयर्स
but change price per share. ठीक है, कैसे? देखिए, ये कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक कुछ इस तरह से मैं समझाना चाहूँगा. से फॉर एग्जांपल 5400 ही हम लेते हैं, 5400 वैल्यू है वैल्यू ऑफ कन्वर्टिबल बॉन्ड. कन्वर्टिबल बॉन्ड, और इसके बदले में आपको 430 रुपीस पर शेयर के 10 शेयर्स दिए जाते हैं. ठीक है, तो आपको दोनों को इक्वल बनाने के लिए आपको नंबर ऑफ शेयर्स चेंज नहीं करना है, ये प्राइस को चेंज करना है. कितनी प्राइस वाले शेयर्स दे तो ये पूरा 5400 हो जाए, तो उसको कहते हैं कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक. ठीक है, तो मैं आपको निकाल के देता हूँ. 5400 है तो यहाँ पे आप x डाल दीजिए. 5400 इज इक्वल टू x इंटू, ये इंटू है और ये x है. ठीक है, और ये आपके हो गए 10 शेयर्स. ठीक है, आपको 10 शेयर्स तो मिलने ही वाले, तो आपको ये चेंज नहीं करना है, इसको x अज्यूम करना है. तो ये x की वैल्यू निकालनी है. 5400 डिवाइडेड बाय 10 इज इक्वल टू 540. आपको अभी जो शेयर्स दिए जा रहे हैं, 10 शेयर्स दिए जा रहे हैं, 10 शेयर्स, उसको आज के आज कन्वर्ट करते तो 4300 ही मिल रही है. लेकिन आज उस शेयर्स की प्राइस, ये 10 शेयर्स की पर यूनिट प्राइस कितनी हो जाए, तो आपको आप जो जितना दे रहे हो उतना ही आपको रिटर्न मिल जाए, तो उसको कहते हैं कन्वर्जन पैरिटी प्राइस. तो आपको तो 430 का शेयर दे रहे हैं, अगर 540 का शेयर दिया होता तो आपको 540 शेयर्स में से भी, अगर आज आप बॉन्ड लेते हो और बॉन्ड को दूसरे ही दिन कन्वर्ट करा देते हो, तो आपको दूसरे ही दिन 5400 आप रिटर्न ले सकते हो. तो इसको कहते हैं कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक. तो इसमें कन्वर्जन पैरिटी प्राइस 540 आया. तो दूसरा एग्जांपल लेते कन्वर्जन पैरिटी प्राइस का. वैल्यू ऑफ कन्वर्टिबल बॉन्ड, इज इक्वल टू से फॉर एग्जांपल 2000, एंड फॉर एवरी बॉन्ड यू विल बी गिवन 8 शेयर्स ऑफ से फॉर एग्जांपल 150 पर शेयर. टुडेज प्राइस इज 150 पर शेयर, तो दिस इज नॉट इक्वल टू दिस मच. 150 इंटू 8 इज इक्वल टू 1200, बट 1200 इज नॉट इक्वल टू 2000. सो आप ऐसी कितनी प्राइस सेट करें, आपको 8 शेयर्स तो मिलने ही वाले. डोंट चेंज द नंबर ऑफ शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर्स इज कॉन्स्टेंट. तो क्या प्राइस करें ताकि आपको इतने मिल जाए, आपके शेयर्स भी बेच दे, कन्वर्ट किए हुए शेयर्स आज के आज बेच दे तो 2000 मिल जाए. तो यहाँ आपको 2000 इंटू डिवाइडेड बाई 8 करना होगा, तो 2000 डिवाइडेड बाई 8 करेंगे तो 250 आ जाएंगे. तो 8 शेयर्स, सॉरी यहाँ पे, हाँ यहाँ पे 250, 2000 डिवाइडेड बाय 8 तो 250 पर शेयर उसकी वैल्यू होनी चाहिए. उसे कहे कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक. इस प्राइस पे जब स्टॉक आएगा तब आपका बॉन्ड का वैल्यू रिफंड हो जाएगा. 250 इंटू 8 करेंगे तो आपको 2000 रुपये रिफंड मिल जाएंगे कन्वर्ट कराए हुए शेयर्स में से. तो 250 इंटू 8 इज इक्वल टू 2000. फिर नेक्स्ट देखते हैं. फिर एक होता है फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर. फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर, ठीक है. तो इसमें आपको सबसे पहले पर शेयर निकालना है. तो आपको किस चीज़ का डिफरेंस निकालना है पहले तो ये समझिए. आपको एक तो चीज़ मिल रही है इंटरेस्ट, डिबेंचर का इंटरेस्ट मिल रहा है, डिबेंचर का इनकम होती है इंटरेस्ट, और शेयर्स की इनकम होती है डिविडेंड. ठीक है, तो अभी आपको तो वैल्यू कम दी जा रही है शेयर. अगर आप शेयर्स को आज के आज कन्वर्ट करा दे तो आपको हमेशा, आपने देखा तो शेयर्स के 4300 के ही शेयर्स मिले और वहाँ पे 1200 ही की मिले, हालांकि मिलने चाहिए 2000 के. तो ये लोग क्या बोल रहे हैं कि से फॉर एग्जांपल, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहूँगा.
आपको डिबेंचर इंटरेस्ट मिल रहा है से फॉर एग्जाम्पल 50 रुपये का, ठीक है, और आपको शेयर्स मिल रहे 10 शेयर्स मिल रहे और हर एक शेयर पे 2 रुपये का डिविडेंड दे रहे, 2 रुपीज़ डिविडेंड पर शेयर, ठीक है। तो आपको डिविडेंड की यहाँ पे इंटरेस्ट मिला 50 रुपीज़ का एक डिबेंचर में से, उसके सामने आपको 10 शेयर्स मिल रहे और हर एक शेयर पे 2 रुपीज़ का डिविडेंड मिला, तो आपको 20 रुपीज़ मिले, तो आपको बॉन्ड में 30 रुपये का फ़ायदा हुआ। तो वो फ़ायदा पर शेयर कितना हुआ, तो आपको शेयर्स 10 शेयर्स थे, उसे कहेंगे कन्वर्जन रेशियो। एक डिबेंचर की जगह पे आपको 10 शेयर्स मिल रहे तो आपको 30 डिवाइडेड बाय 10 करना होगा, तो 3 रुपीज़ आपका फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर आया, ठीक है। फिर एक होता है प्रीमियम पे बैक, ये तो आपने आगे जो निकाला कन्वर्जन प्रीमियम प्रीमियम पर शेयर और फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर, उसके दोनों से निकल जाता है। तो प्रीमियम पे बैक इज इक्वल टू कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर अपॉन फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर, ठीक है। या फॉर्मूला लिख दीजिए, अब हम सम्स शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहले पीएम का सम करते हैं, छोटा सा 34 नंबर का सम है, फिर ये वाला करेंगे नवंबर मई 18 में पूछा गया था। देखियो यहाँ पे ये 33 नंबर का शेयर सम दिया गया है, 33 नंबर का शेयर का सम क्या बोलता है, ओल्ड पीएम अ कन्वर्टिबल बॉन्ड विद अ फेस वैल्यू ऑफ 1000। यहाँ पे हम डिटेल लिखते देते हैं, फेस वैल्यू वन थाउजेंड, फिर आगे क्या लिखा है, इज इश्यूड एट 1350 विद अ कूपन रेट ऑफ 10.5%। इसकी प्राइस क्या है, 1350 और कूपन कितना है, 10.5%। तो 10.5% यानी आपको कितना रुपया मिलेगा, 1000 × 10.5% दैट इज 105 रुपीज़ मिलेंगे, 105 रुपीज़ इंटरेस्ट मिलेगा। फिर आगे क्या बोला है, द कन्वर्जन रेट इज 14 शेयर्स पर बॉन्ड। तो बॉन्ड की वैल्यू यहाँ पे लिखते 350, ये एक बॉन्ड है, यहाँ पे बॉन्ड एक ही रहेगा, सामने आपको कितने शेयर्स मिल रहे हैं, 14 शेयर्स, ठीक है, 14 नंबर ऑफ शेयर्स मिल रहे हैं, और उसकी वैल्यू कितनी है, द करंट मार्केट प्राइस ऑफ बॉन्ड एंड शेयर्स इज, ओके यहाँ पे भी 1350 नहीं है, अभी की प्राइस 1475 है, ठीक है, तो 1475 इस्तेमाल करेंगे, 1350 नहीं लिखेंगे बॉन्ड में, तो यहाँ पे लिखेंगे 1475। आप कितनी भी प्राइस पे लो, 1475 पे लो या 1350 पे, लेकिन आपको डिविडेंड तो फेस वैल्यू पे ही मिलता है। तो वन बॉन्ड की प्राइस 1475 है, उसके बदले में आपको 14 शेयर्स मिलने वाले जिसकी वैल्यू है 80 रुपये, ठीक है, 80 रुपीज़ पर शेयर। व्हाट इज़ द प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू, तो 80 रुपये है पर शेयर, ठीक है, तो इज़ नॉट इक्वल टू, यहाँ पे आप लिखो 1475 क्या इसके इक्वल टू है, देखते हैं, 1414 × 80 इज इक्वल टू 1120 इज नॉट इक्वल टू, तो इसके बीच का डिफरेंस जो है वो प्रीमियम है, तो डिफरेंस कितना है, 1475 − 1120 355, ये आपका प्रीमियम है, ठीक है। अब 355 को परसेंटेज निकालना है, लेकिन परसेंटेज आपको किसका निकालना है, परसेंटेज आपको इक्विटी शेयर्स जो इक्विटी कन्वर्जन मिल रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालना है, तो आपको डिनोमिनेटर में 1120 लेना होगा, तो 1475 की मान लिया, उसमें से आपको कन्वर्जन वैल्यू 1120 के शेयर्स मिले, तो आपने इतना एक्स्ट्रा प्रीमियम पे किया, ठीक है, और वो इक्विटी शेयर्स पाने के लिए किया, तो इक्विटी शेयर्स पे प्रीमियम निकल रहा है, यहाँ पे गलती से भी डिनोमिनेटर में 1475 मत ले लेना, तो 1475 − 1120 / 1120 × 100
इज इक्वल टू 31.69। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो 31.69 राउंडेड ऑफ टू 31.7। अब इसमें आप देखिए, मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ। बॉन्ड की वैल्यू है 1475 इज नॉट इक्वल टू, इसको कितने शेयर्स मिल रहे हैं, 14 शेयर्स 80 रुपये वाले, 14 शेयर्स 80 रुपये वाले मिल रहे हैं, बराबर। लेकिन 80 की जगह कितने रुपये वाले शेयर्स मिलते तो इसकी वैल्यू इसकी जितनी हो जाती, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक, कन्वर्जन पैरिटी प्राइस। अगर आपको ये 14 ही शेयर्स मिलते, डोंट चेंज द नंबर ऑफ शेयर्स, चेंज द प्राइस ऑफ शेयर्स, तो कितनी वैल्यू वाले शेयर्स मिलते ताकि आपने जितना इन्वेस्टमेंट डाला वो दूसरे दिन, कन्वर्जन के दूसरे दिन ही रिटर्न हो जाता। तो आपको लिखना होगा यहाँ पे एक्स अज्यूम कर लो, तो 1475/14 इज इक्वल टू एक्स, तो 1475/14 इज इक्वल टू 105.3571। तो आप 14 शेयर्स इंटू 105.3571 करेंगे तो आपके 1475 रुपये वसूल हो जाएंगे, इज इक्वल टू 1475। ठीक है, अब आगे का सम करते हैं। ये पूछा नहीं गया था लेकिन आपको एक्स्ट्रा बता दिया गया। अब 35 नंबर का सम करना है, फेस वैल्यू 250 वाला लिखते, फेस वैल्यू 250 है, लिखते पहले 35 फेस वैल्यू 250 है, फिर है कूपन रेट 12%, कूपन है 12%, आपको 12% उनको देना है। फिर नंबर ऑफ शेयर्स पर बॉन्ड 20, आपको यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स मिलेंगे 20 शेयर्स मिलेंगे कन्वर्टिबल बॉन्ड के खरीदने पे। फिर मार्केट प्राइस पर शेयर 12, जिसकी वैल्यू है 12 रुपीज़ पर शेयर, तो आपको चीज़ कितने की मिलेगी, 20 × 12 तो 240 रुपये का शेयर्स मिल जाएंगे आपको कन्वर्ट कराते हो तो। और इसके लिए आपको देना कितना पड़ेगा बॉन्ड में, नंबर ऑफ शेयर्स इतने मिलेंगे, फेस वैल्यू स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड, ये तो स्ट्रेट वैल्यू हो गई जिसमें नॉन कन्वर्टेबल बॉन्ड की वैल्यू हो गई, जिसमें अगर कन्वर्ट, ये कन्वर्टेबल बॉन्ड नहीं होते, नॉर्मल बॉन्ड होते तो 235 में बिक रहे, लेकिन अगर आप कन्वर्टेबल बॉन्ड रहे तो 265 में बिक रहे, तो 265 इज़ नॉट इक्वल टू 240। 265 आपको कन्वर्टेबल बॉन्ड की वैल्यू दी है, ठीक है। तो आपको प्रीमियम निकालने, तो प्रीमियम हमेशा हम डिनोमिनेटर में इक्विटी शेयर्स का जो कन्वर्जन में हमें मिल रहा है उसे लेके निकालते हैं, ठीक है। और उससे आपको प्रीमियम निकालना है और उसको स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकालें। तो स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड, तो सबसे पहले क्वेश्चन में क्या पूछा है, सबसे पहले तो पूछा है स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड, तो ये जो कन्वर्जन वैल्यू उसी को स्टॉक वैल्यू कहेंगे। तो पहला तो आंसर आपको मिल गया, स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड इज इक्वल टू 240। दैट इज़ 20 × 12, इस बॉन्ड को आज के आज कन्वर्ट करा देंगे तो क्या वैल्यू मिलेंगी, उसको कहेंगे स्टॉक वैल्यू बॉन्ड। अगर इस बॉन्ड को स्टॉक में यानी इक्विटी में कन्वर्ट करा देते तो क्या मिलेगा, तो 240 मिलेगा। अब इसका जो प्रीमियम है वो ढूंढते, कितना प्रीमियम है, कन्वर्जन प्रीमियम अगर कन्वर्ट करा दे, तो प्रीमियम ढूंढने के लिए हम बेस में हम 240 लेंगे, 265 − 240 × 100, तो 265 − 240 / 240 × 100 डेट इज़ 10.41% आएगा। फिर नेक्स्ट क्या पूछा है,
कन्वर्जन प्रीमियम तो आपको मिल गया 25 रुपीज़ का, ये जो डिफरेंस है वो यहाँ पे मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ 25/240 × 100, तो ये आपका हो गया कन्वर्जन प्रीमियम इन रुपीज़, कन्वर्जन प्रीमियम इन रुपीज़, ये कन्वर्जन प्रीमियम इन परसेंटेज है, ठीक है। अब पूछा है स्टॉक वैल्यू, क्या पूछा है स्टॉक वैल्यू तो मिल गया आपको 240, फिर परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क। अब आप निकालिए परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क का हमने फॉर्मूला क्या निकाला था, परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क, उसके लिए पहले सबसे पहले तो आपको स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकालना होगा। अब इससे पहले आपने स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकाला वो 20 × 12 आपने कन्वर्जन रेशियो इंटू इक्विटी शेयर की प्राइस मल्टीप्लाई करके स्टॉक वैल्यू निकाला। अब स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकालना है तो स्ट्रेट वैल्यू बॉन्ड तो आपको दिया ही हुआ है, ये रहा स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड 235। अगर इसमें कन्वर्जन प्रीमियम नहीं होता, इसमें कन्वर्जन का ऑप्शन नहीं होता, तो यही बॉन्ड 235 में बिक रहा है, आपको इतना महंगा क्यों बिक रहा है, 265 माइनस 235 का प्रीमियम हम क्यों दे रहे हैं 30 रुपीज़ का, क्योंकि इसमें कन्वर्जन का ऑप्शन है। तो स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड तो दिया गया। अब परसेंटेज डाउन साइड रिस्क का फॉर्मूला क्या है, वैल्यू ऑफ कन्वर्टिबल बॉन्ड माइनस वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड, दैट इज स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड अपॉन, अब इसमें भी आपको अपॉन क्या लेना है, नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड का वैल्यू लेना है, वैल्यू ऑफ नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड इंटू 100। तो यहाँ पे वैल्यू ऑफ कन्वर्टिबल बॉन्ड कितना निकला, यहाँ पे दिया हुआ 265 भी दिया है, तो 265 माइनस 235 अपॉन 235 इंटू 100, तो 265 माइनस 235 डिवाइडेड बाय, तो ये आएगा 30 अपॉन 235 इंटू 100। यहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है डिनोमिनेटर में स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड लेनी है, तो 30 अपॉन 235 परसेंटेज तो आएगा 12.76 परसेंटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, मार्केट प्राइस ऑफ द कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक, हमने आपको सिखाया था कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ स्टॉक क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे आओ, यहाँ से ही आपको मिल जाएगा कन्वर्टिबल बॉन्ड का वैल्यू है 265 और आपको शेयर्स मिल रहे 20 शेयर्स × 12, कन्वर्टिबल बॉन्ड का वैल्यू है 265 इज नॉट इक्वल टू, आपको नंबर ऑफ शेयर्स कितने मिल रहे हैं, अब निकालिए नंबर ऑफ शेयर्स पर बॉन्ड 20 मिल रहे हैं, 20 शेयर्स, तो नंबर ऑफ शेयर्स आपको चेंज नहीं करना है, और अभी आपको तो 12 रुपये वाला ही शेयर मिल रहे हैं, लेकिन कितने रुपये वाला शेयर मिलता इसकी जगह पर एक्स डाल दीजिए, तो आपको कितने रुपये वाला आपको शेयर मिलता, ताकि आप दूसरे दिन ही कन्वर्ट करा ले तो आपके पूरे जो बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट किया वो पूरा रिटर्न हो जाता, तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, 265 इज इक्वल टू 20x, तो x इज इक्वल टू 265 अपॉन 20, तो 265 अपॉन 20 इज इक्वल टू 13.35। अब आप यहाँ पे 13.25 करके रख लीजिए, अगर 13.25 वाला शेयर्स मिलता तो आपको पूरे के पूरे पैसे दूसरे दिन भी आप शेयर कन्वर्ट करा लेते तो भी आपको पूरे के पूरे पैसे वसूल हो जाते, रिटर्न हो जाते, तो 265 ऐसा करने से 265 हो जाएंगे, इसे कहते हैं कन्वर्जन पैरिटी प्राइस ऑफ द स्टॉक, ठीक है। अब एक और सम करते जो मई 18 ओल्ड कोर्स में पूछा गया था, ये समय मई 2018 का,
ओल्ड कोर्स का पढ़ते हैं। क्या लिखे, द फॉलोइंग इज द डेटा रिलेटेड टू 9% फुल्ली कन्वर्टेबल इंटू इक्विटी सेल्स डिबेंचर इश्यूड बाई डेल्टा लिमिटेड एट ₹1000। इश्यू प्राइस है 1000, मार्केट प्राइस ऑफ 9% डिबेंचर 1000। सबसे पहले लिखते हैं फेस वैल्यू 1000, इंटरेस्ट 9% इज इक्वल टू 1000 इंटू 9% ₹90। ₹90 का इंटरेस्ट है। अभी मार्केट प्राइस कितनी है इस कन्वर्टिबल बॉन्ड की, मार्केट प्राइस ऑफ सी बी कन्वर्टिबल बॉन्ड इज इक्वल टू 1000। फिर लिखा है कन्वर्जन रेशियो 25 शेयर्स, तो यहाँ पे लिख देते हैं 1 डिबेंचर या बॉन्ड इज नॉट इक्वल टू इतने शेयर्स, कितने शेयर्स मिल रहे हैं कन्वर्जन 25 शेयर्स मिल रहे हैं, ठीक है 25 शेयर्स। और कितने रुपए वाले मिल रहे हैं स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड, अगर इसमें कन्वर्जन का ऑप्शन नहीं रहता तो ₹800 का ये बॉन्ड मिलता, लेकिन इसमें 25 शेयर्स में कन्वर्ट कराने का ऑप्शन दिया इसलिए इसकी प्राइस ₹1000 हो गई, ₹200 उसकी वजह से लिया स्ट्रेट वैल्यू इसके कन्वर्जन ऑप्शन की वजह से। तो अब ढूंढते हैं मार्केट प्राइस ऑफ इक्विटी शेयर ऑन द डेट ऑफ कन्वर्जन, जब कन्वर्ट कराएंगे तो आपको कितने रुपये मार्केट प्राइस थी उस शेयर्स की, ₹30। तो आपके पास 25 शेयर्स है और ₹30 वाले, तो कितने रुपये का आपका अगर आप कन्वर्ट करा ले तो आज का, तो आपको कितने रुपये मिल सकते हैं ₹750 मिल सकते हैं, और आपको डालने कितने ₹1000, ठीक है ये इसका बेसिक सिनेरियो है। फिर आगे क्या देखते हैं, आगे आगे क्या दिया हुआ है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड पर शेयर, वो आपको फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर निकालने के लिए काम आएगा, उसके लिए फेवरेबल इनकम पर शेयर निकालने के लिए ₹90 का इंटरेस्ट भी काम आएगा, और 25 शेयर से ₹1 का डिविडेंड, तो 90 माइनस 25 वो आपका डिफरेंस होगा, 90 माइनस 25 टोटल डिफरेंस होगा, लेकिन उसमें से भी आपको पर शेयर निकालना है, तो 90 माइनस 25 इज इक्वल टू 65 डिवाइडेड बाई 25, तो आपको फेवरेबल इनकम डिफरेंस ₹2.6 का मिलेगा। अभी ओरली देख रहे हैं कि ओरली क्या क्या हो रहा है, ठीक है अब देखते हैं क्या क्या आगे करना है। अब सबसे पहले आपको सम में पूछा क्या है, सम में पूछा है कन्वर्जन वैल्यू ऑफ डिबेंचर, तो कन्वर्जन वैल्यू डिबेंचर आपको यहाँ पे ही मिल गई कन्वर्जन वैल्यू, कन्वर्जन वैल्यू ऑफ डिबेंचर मिल गई, तो एक तो आपका सॉल्व हो गया, एक मार्क मिल गया आपको। फिर आगे क्या पूछा है, मार्केट कन्वर्जन प्राइस, ठीक है तो मार्केट कन्वर्जन प्राइस का दूसरा मीनिंग होता है कन्वर्जन पैरिटी प्राइस, ठीक है तो अब आप यहाँ पे देखिए एक बॉन्ड की वैल्यू है 1000, जिसके बदले में आपको कितने 25 शेयर्स दिए जा रहे हैं जिसकी वैल्यू 30 रुपीस 25 शेयर्स, तो आपको ये आपको कन्वर्जन मार्केट कन्वर्जन प्राइस ढूंढनी है, तो कितना कन्वर्जन मार्केट में कितना प्राइस होता तो इतना ही ₹1000 आ जाता, ठीक है तो इसे कन्वर्जन पैरिटी प्राइस भी कहते हैं या तो फिर मार्केट कन्वर्जन प्राइस भी कहते हैं। तो आप यहाँ पे एक्स रख दीजिए, तो 1000 डिवाइडेड बाय 25 इज इक्वल टू मार्केट कन्वर्जन प्राइस, इज इक्वल टू 1000 डिवाइडेड बाय 25 दैट इज ₹40। ₹40 वाला शेयर दिया होता तो हमको जो ₹1000 बॉन्ड में डाले वो आज के आज ₹1000 वो शेयर्स में कन्वर्ट करा देते और शेयर्स को बेच देते तो मिल जाते हैं। अब नेक्स्ट पूछा है कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, हाँ मार्केट पूछा है कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, तो कन्वर्जन प्रीमियम कितना हुआ यहाँ पे आप देख सकते हो, 700 बॉन्ड की वैल्यू ₹1000 और उसकी जगह पे आपको 25 शेयर्स मिल रहे जिसकी वैल्यू अभी है ₹30, ठीक है तो आपका प्रीमियम कितना हो गया 1000 इज नॉट इक्वल टू 750, ठीक है तो ये ₹250 का प्रीमियम हो गया, 1000 माइनस
750 अपॉन 750, ये आपका कन्वर्जन प्रीमियम परसेंटेज हो गया। और कन्वर्जन प्रीमियम कितना हो गया, कन्वर्जन प्रीमियम 250 रुपया हुआ, तो 250 रुपये का प्रीमियम है। और उसको पर शेयर निकालेंगे तो डिवाइडेड बाय जितने शेयर्स मिल रहे वो करेंगे, पहले उसको परसेंटेज निकाल लेते हैं। 1000 माइनस 750 डिवाइडेड बाय 750 परसेंटेज, दैट इज 33.33। इस सवाल में शायद पूछा नहीं है, फिर भी आप इसको निकाल सकते हो। अब कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर निकालना है, वो दो तरीके से निकाल सकते हो। सबसे पहले 1000 माइनस 750 इज इक्वल टू 250, ये आपका प्रीमियम हुआ, ये टोटल प्रीमियम। उसको नंबर ऑफ डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स जो आपको मिल रहे, कितने शेयर्स मिल रहे, 25 शेयर्स मिल रहे, तो 10 रुपीज़ आपका कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर हो गया। या तो फिर आप ऐसा भी निकाल सकते हो, जो आपका मार्केट कन्वर्जन प्राइस आई ना, मार्केट कन्वर्जन प्राइस माइनस मार्केट कन्वर्जन प्राइस माइनस एक्चुअल प्राइस ऑफ द शेयर ऑन द डेट ऑफ कन्वर्जन, तो 40 माइनस 30 हो जाएगा। इसमें आपको 40 इक्वल करने के लिए, 1000 रुपये का जितना इक्वल करने के लिए आपको 25 शेयर्स जो 40 रुपये वाले वो मिलने चाहिए, लेकिन आपको अभी कितना शेयर्स मिल रहा है, 30 रुपये वाला मिल रहा है, तो आपको 40 रुपये की जगह 30 रुपये वाला शेयर्स दिया, तो आपका हो गया, ये हो गया आपका कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर। इतनी कम, इसको आप इतना भी ऐसा भी, इतनी कम प्राइस वाला शेयर्स वो दे रहे हैं, इतनी कम प्राइस वाला शेयर दे रहे हैं, ठीक है। अब उसका रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम निकालते हैं, इसको हमने आगे भी निकाल दिया इस तरह से 33.33%, और यहाँ पे इस अमाउंट से भी निकाल सकते हो, पर शेयर भी निकाल सकते हो और टोटल भी निकाल सकते हो, रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम। तो वो आएगा 40 माइनस 30 अपॉन 30 इंटू 100 इज इक्वल टू 33.33%। अब नेक्स्ट क्या पूछा है, ये इजी है, प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू ऑफ डिबेंचर, ठीक है। तो स्ट्रेट वैल्यू ऑफ डिबेंचर कितनी है, 800, और मार्केट वैल्यू ऑफ डिबेंचर 1000 है, तो 800 और 1000 का डिफरेंस 200, लेकिन दो डिनोमिनेटर में क्या लेंगे, 800 लेंगे, तो प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू। कल 2000 माइनस 800, ये अपॉन 800, ये हो गई कन्वर्टिबल बॉन्ड की वैल्यू, ये हो गई नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड की वैल्यू अपॉन नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड की वैल्यू इनटू 100, तो आपका हो जाएगा 200 अपॉन 800 परसेंटेज, तो 25% आता है वो। स्ट्रेट बॉन्ड वैल्यू का मतलब होता है कि अगर इसमें कन्वर्जन का ऑप्शन नहीं होता तो इस बॉन्ड की वैल्यू कितनी कम होती, तो ये 800 होती। इसमें कन्वर्जन का ऑप्शन है तो आपको इक्विटी शेयर्स की लालच है, उसके लिए आप 200 रुपये ज़्यादा दे रहे हो, और वो कितने पे ज़्यादा दे रहे हो, 800 पे ज़्यादा दे रहे हो, 1000 पे कुछ ज़्यादा नहीं दे रहे हो, तो जितने पे ज़्यादा दे रहे हो वो डिनोमिनेटर में आएगा। फिर क्या पूछा है, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर। देखिए अब आपको फेवरेबल इनकम डिफरेंस निकालना है, आपको बॉन्ड एक दिया है जिसकी वैल्यू 1000 है, मार्केट प्राइस भी 1000 है और फेस वैल्यू भी 1000, तो आपको इंटरेस्ट कितना मिलेगा। पहले फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर का फॉर्मूला निकालते हैं, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर, इसमें आपको कुछ इस तरह से निकालना होता है। सबसे पहले आपको इंटरेस्ट ऑफ बॉन्ड निकालना होता है, माइनस डिविडेंड ऑफ शेयर्स अपॉन नंबर ऑफ शेयर्स,
और ये डिविडेंड टोटल डिविडेंड नंबर ऑफ शेयर्स निकालना है, टोटल डिविडेंड ऑफ शेयर्स अपॉन नंबर ऑफ शेयर्स। तो आपको इंटरेस्ट कितना मिला है, 9% 1000 रुपये 90 रुपये मिल रहा है, और आपको शेयर्स कितने मिल रहे हैं, 25 रुपये 25 शेयर्स मिल रहे हैं, 25 शेयर पर कितना रुपया डिविडेंड मिल रहा है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड पर शेयर इज 1 रुपीज़, तो 25 शेयर्स पर आपको 25 रुपये मिल जाएंगे डिविडेंड के, क्योंकि पर शेयर 1 रुपी का डिविडेंड है और आपके पास 25 शेयर्स है, तो 25 शेयर्स इंटू 1 रुपीज़ पर शेयर डिविडेंड, और डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स, क्योंकि आपको क्या निकालना है, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर निकालना है। तो आपको इतना रुपया 25, हाँ तो 90 माइनस 25 इज इक्वल टू 65 अपॉन 25 इज इक्वल टू 2.6। और ये समझिए ये चीज़ क्या है, देखो अगर आप बॉन्ड लेते तो आपको बॉन्ड ले रहे हो तो आपको 90 रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है, और अगर आप शेयर्स जैसे ही कन्वर्ट कराओगे तो शेयर्स कन्वर्ट कराओ तो आपको 90 रुपये की जगह सिर्फ 25 रुपये मिलेंगे। तो बॉन्ड में फेवर कितना हो रहा है, बॉन्ड वाले को फेवर कितने का हो रहा है, 65 रुपये का, और पर शेयर कितना फेवर हो रहा है, 2.6 रुपीज़ पर शेयर, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर कहते हैं। फिर एक आता है प्रीमियम पे बैक, ये कुछ नहीं, ये कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर है, जो हमने 10 रुपये निकाला था कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर डिवाइडेड बाय फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर। तो ये है 10 अपॉन 2.6 इज इक्वल टू 3.846, तो राउंडेड अप टू 3.85। तो यहाँ पे ये सम खत्म होता है। अब एक आध सा और सम होता है, मैं ढूंढने की कोशिश करता हूँ इस प्रकार का जी। एक और ए सी ए इंस्टीट्यूट का एक सम मिला है जो इसके जैसा ही है, ऑनलाइन आप इसे लिख सकते हो। फॉलोइंग इज डेटा रिलेटेड टू 8.5% फुल्ली कन्वर्टेबल इन टू इक्विटी सेस डिबेंचर इश्यूड बाय जे ए सी लिमिटेड। फिर क्या लिखा है, इश्यूड बाय जे ए सी लिमिटेड एट ₹1000 मार्केट प्राइस ऑफ डिबेंचर 900, कन्वर्जन रेशियो 30, स्ट्रेट वैल्यू ऑफ डिबेंचर 700। ये सी ए इंस्टीट्यूट का ही सम है, लेकिन ये नई पी एम से निकाल दिया है, शायद बहुत पुराना सम लग रहा है, कहीं से मिला है। एंटरिंग एस्टिमेटिंग प्रोजेक्ट कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ऐसा कोई चैप्टर था पहले उसका, ये बुक है, ये कोई वेबसाइट पे से मिला है। मार्केट प्राइस ऑफ डिबेंचर 900, कन्वर्जन रेशियो 30, स्ट्रेट वैल्यू ऑफ डिबेंचर 700। स्ट्रेट वैल्यू का मतलब अगर इस वैल्यू इस डिबेंचर में कन्वर्जन का ऑप्शन नहीं होता तो इस ऐसा ही डिबेंचर 700 में बिकता, और आपको 30 शेयर्स दिए जा रहे हैं 25 रुपये वाले, तो 30 × 25 करेंगे तो आपको कन्वर्जन वैल्यू मिल जाएगी 750। तो 750 कन्वर्जन वैल्यू, और इसके लिए आपको देने 900, तो आप 900 दे रहे हो तो कन्वर्जन प्रीमियम आपका 150 रुपया हो गया, ठीक है। और कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर निकालना हो तो आपको डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स निकाल दीजिए, तो डिवाइडेड बाय 30 कर दीजिए, तो कन्वर्जन प्रीमियम आपका 5 रुपीज़ आ गया। इस तरह से पूरा सम हम करके देखते हैं, चलो। सबसे पहले है फेस वैल्यू 1000, फिर इंटरेस्ट 8.5%, दैट इज 85 रुपीज़ पर शेयर। फिर मार्केट प्राइस, हाँ यानी कि डिबेंचर, एक डिबेंचर की प्राइस कितनी है, 900 रुपया, विच इज़ नॉट इक्वल टू कन्वर्जन, तो 30 शेयर्स मिल रहे हैं आपको, इंटू उस शेयर्स की वैल्यू है 25 रुपीज़ पर शेयर, तो 30 × 25 आपको मिल गए शेयर 750 के, तो वो उससे इक्वल नहीं है, तो इसका प्रीमियम कितना हुआ, 900 माइनस 750 वो हो गया 150 रुपये का प्रीमियम, और ये हो गए कन्वर्जन वैल्यू, और आपको शेयर्स 25 मिल रहे, तो
नहीं सॉरी 30 मिल रहे, तो प्रीमियम पर शेयर 150 माइनस 30, सॉरी 150 डिवाइडेड बाय 30, अलग से करते हैं। कन्वर्जन प्रीमियम इज इक्वल टू 900 माइनस 750 इज इक्वल टू 150, ये तो हमने लिखा। अब उसका रेशियो निकालते हैं, रेशियो में हमेशा डिनोमिनेटर में इक्विटी शेयर्स की वैल्यू आएगी, जो हमने अगले सम में भी देखा है। तो प्रीमियम का परसेंटेज है 900 माइनस 750 डिवाइडेड बाय 750, तो वो हो गया आपका 20%। और पर शेयर प्रीमियम के हिसाब से भी आप रेशियो निकाल सकते हो। पर शेयर प्रीमियम आपका बच्चा 150 रुपये प्रीमियम है और आपको 30 शेयर्स मिल रहे हैं, तो 150 डिवाइडेड बाय 30 इज इक्वल टू 5 रुपीज। तो आपको पहले ये दो चीज़ पूछी थी, पहले तो मार्केट कन्वर्जन प्राइस पूछी थी, अब मार्केट कन्वर्जन प्राइस यानी कि परचेस पैरिटी पैरिटी प्राइस ढूंढते हैं। नाइन हंड्रेड का डिबेंचर है और इसके बदले में आपको 30 शेयर्स दिए जा रहे हैं, जो वैसे तो 25 रुपीज़ के वाले हैं। तो 25 वाले करते हैं तो हमें कितना होता है, 30 × 25 750 रुपये। लेकिन हमको नंबर ऑफ शेयर्स चेंज नहीं करना है, हमें क्या चेंज करना है, इसकी प्राइस। ये शेयर्स अगर कितनी प्राइस वाले होते, 30 रुपये, ये 30 शेयर्स का दाम कितना होता तो हमको 900 रुपये मिल जाते। तो इस शेयर का दाम आप निकालिए, 900 डिवाइडेड बाय 30 होना चाहिए, 900 डिवाइडेड बाय 30 इज इक्वल टू एक्स, तो उसे पैरिटी प्राइस कहेंगे या फिर मार्केट कन्वर्जन प्राइस कहेंगे। तो वो 30 रुपीज़ का प्राइस होना चाहिए, अभी कितना है, 25 वाला ही शेयर दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको वो भी मिल गया, फिर रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम वो हमने निकाल दिया है, या फिर आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हो। रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम आपको शेयर्स मिल रहा है 25 रुपये वाला, लेकिन कितने में वो कन्वर्जन पैरिटी हो रही है, 30 रुपये वाला शेयर्स मिलता तो कन्वर्जन पैरिटी हो जाती। तो 30 रुपये वाला शेयर्स माइनस 25 रुपये वाला शेयर्स जो आपको दिए, 30 शेयर्स दिए डिवाइडेड बाय 25 रुपये वाला शेयर्स इंटू 100, तो ये आपका रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम मिल गया, 30 − 25 डिवाइडेड बाय 25%, 20%। या फिर इसको आपने अगले देखा, इस तरह से भी निकाल सकते हो, 900 माइनस 750 अपॉन 750 इंटू 100, तो यह आएगा 900 माइनस 750 इज इक्वल टू 150 अपॉन 750। सो हाँ, ये पर शेयर है, ये पर शेयर पैरिटी प्राइस है, ये टोटल पैरिटी प्राइस है। ये पर शेयर अभी जो दे रहे वो दे रहे, अभी के जिस प्राइस पे दे रहे वो 30 शेयर्स इंटू 25 रुपये करते तो ये आता है 750, और अभी जो दे रहे वो वैल्यू, ठीक है। ये टोटल के अप्रोच से, दोनों अप्रोच से करिए। फिर प्रीमियम ओवर स्ट्रेट बॉन्ड वैल्यू, वो परसेंटेज में निकालना है, वो तो सबसे इजी है। आपको देखो 700 रुपये का बिना कन्वर्जन वाला बॉन्ड है और कन्वर्जन वाला 900 का है, तो दोनों का डिफरेंस 200 रुपया, डिवाइड डिनोमीटर में 700 लिखेंगे हमेशा ही। तो प्रीमियम हो गया, प्रीमियम इन रुपीज़ इज इक्वल टू 900 − 700, ये 200 रुपये हम कन्वर्जन के लिए दे रहे हैं, और उसका रेशियो निकाले तो 900 − 700 / 700। ये खास ध्यान रखना है आपको, अपॉन हमेशा छोटी वैल्यू लेनी है, 900 − 700 डिवाइडेड बाय 700%, तो 28.57% आ रहे हैं।
फिर आगे ढूंढते। नेक्स्ट क्या पूछा है आपको, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर, फेवरेबल इनकम डिफरेंस पर शेयर। तो अगर आप बॉन्ड खरीद रहे हो तो आपको 85 रुपीज़ का डिविडेंड मिल रहा है, क्योंकि इसका 8.5% रेट है और फेस वैल्यू 1000 है, तो आपको 85 रुपीज़ का डिविडेंड मिलेगा। उसके सामने आपको कितने कन्वर्जन में शेयर्स मिल रहे हैं, 30 शेयर्स मिल रहे हैं और हर एक शेयर्स पे आपको 1 रुपीज़ का डिविडेंड मिल रहा है, और एक शेयर्स पे 1 रुपीज़ का डिविडेंड मिल रहा है, डिविडेंड पर शेयर, ये डिफरेंस हो गया। और आपको पर शेयर्स निकालना है, तो डिफरेंस तो वैसे 85 - 30 इज इक्वल टू 55 होना चाहिए, लेकिन उसको पर शेयर निकालेंगे, डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स करेंगे, तो 55/30 आएगा, जो आपका डिफरेंस है 1.833। फिर नेक्स्ट क्या पूछा है, प्रीमियम पेबैक पीरियड, ये भी आप ग्रॉस अप्रोच और पर शेयर अप्रोच से निकाल देते हो, निकाल सकते हो प्रीमियम पेबैक पीरियड। सबसे पहले प्रीमियम पे कितना कर रहे हो वो निकालो, 900 रुपये का कन्वर्टिबल बॉन्ड का वैल्यू है, और नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड का अगर आपको कितने बॉन्ड्स दिए जा रहे हैं, आप देखो 30 बॉन्ड्स दिए जा रहे हैं और उसकी वैल्यू है 25, तो 30 × 25 जो हमने ऑलरेडी निकाल दी है 750। थोड़ा सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये आ गया 900 - 750, जो प्रीमियम है आपका 150 रुपये। अब आप इसको कितने साल में वसूल करोगे, कितने साल में ये आपको पे बैक हो जाएगा, प्रीमियम आपने पे किया, अब पे बैक की करने के लिए क्या होगा, फेवरेबल इनकम पर बॉन्ड डिफरेंशियल निकालना होगा, फेवरेबल इनकम डिफर, तो आपको हर साल का फेवरेबल इनकम कितना मिल रहा है, या फिर ये क्या निकाला है, टोटल निकाला है, तो फेवरेबल टोटल ही निकाल दो, तो आप टोटल अप्रोच से कर रहे हो, तो 150 / 55, क्योंकि 85 - 30 हमने आगे तो किया हुआ ही है, 85 - 30 तो 55 आपको पर ईयर आप रिकवरी कितनी कर रहे हो, फेवरेबल इनकम पर बॉन्ड 55 कर रहे हो, और यहाँ पे 150 को आपको रिकवरी करनी है, तो 150 / 55 इज इक्वल टू 2.7272, इस तरह से कर सकते हो, या फिर हमने फॉर्मूला बताया इस तरीके भी कर सकते हो। जिसमें आपको इस तरह से निकालना होगा, 5 रुपीज़ है अपॉन फेवरेबल इनकम, तो 1.833 इज इक्वल टू 2.72। 5 रुपीज़ कहाँ से आया, 30 और 25 का डिफरेंस। इसे कहते हैं कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, प्रीमियम पर शेयर, और इसे कहते हैं फेवरेबल इनकम डिफरेंस, तो 2.7 टू इयर्स पे बैक पीरियड आ जाएगा आपका। तो यहाँ पे कन्वर्टिबल बॉन्ड्स का जो चैप्टर होता है वो समाप्त होता है, CA फाइनल में कन्वर्जन कन्वर्टिबल बॉन्ड में इतना ही पूछते। इसके आगे अगर आपको कोई डाउट हो, क्वेरी हो, तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, 8 मैं आपको नंबर लिख के देता हूँ, 8000002850, कल्ब शाह नाम है मेरा, आप कभी भी व्हाट्सअप भी कर सकते हो, और हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हम CA फाइनल, CA इंटर और CA फाउंडेशन का बढ़िया से बढ़िया कोचिंग, पर्सनल कोचिंग भी देते हैं और ग्रुप कोचिंग भी देते हैं। थैंक यू दोस्तों, अगर हमने हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। थैंक यू।